चालू करो, एक बार चालू करना वापस। चालू कर, मार से फटता। बहुत खराब प्रॉब्लम है। अच्छा रोक दो ना, अभी जब निकालूंगा उसके बाद बंद कर रखा था मैंने। अगर इस पे कार्बन आ जाता तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। हाँ, कार्बन आ जाता तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। चेक करते कितना कार्बन है। ऐसा तो नहीं कि वन वे रोलर भी जा चुका हो। नहीं देखिए। ओके, स्टॉप कर रहे हो, चालू है ना? चालू है। वन वे रोलर चला जाता है। गरम है क्या? हाँ, चल क्या है, इसके लिए गरम होगा। और कुछ तो नहीं जाता है ना ये कार्बन उसके? काट लिया ना? कौन सा? नहीं लिया। कैश ऑन करेगा। कार्बन इसको करते हैं अभी क्लीन। इससे क्लीन होगा। कार्बन हो गया है अंदर में बहुत ज़्यादा। बताता हूँ एक मिनट को। खराब है ये आएगा और नहीं, ये तो चल जाएगा। और ये रहता है अपना, पानी वानी न जाए अंदर में। रबड़ मतलब इसके लिए रहते हैं कि अंदर कुछ जाए ना ज़्यादा। हाँ। एक हफ्ते से परेशान हुआ हूँ। किक पे स्टार्ट करता से। बारिश में ज़्यादातर होता है। किधर? बारिश में ऐसा ज़्यादा होता है। अरे ज़्यादा भी नहीं गया था, सिर्फ 25 किलोमीटर ही खींचा था मैंने। 25 किलोमीटर जाना, 25 किलोमीटर आना। जाने में आते टाइम ही हो गया ये। थोड़ा पॉलिश मारेंगे पत्ता वाला। तो कितने नंबर का? 0 नंबर आपको मिल जाएगा। 0 नंबर। ओके। मतलब मोटर पे भी कार्बन जम जाता है। मोटर का कौन सा बेरिंग बराबर है ना? हाँ, बेरिंग तो ओके है। कार्बन कहाँ जम जाता है? ये रहा इसका कार्बन, और इस पे आ जाता है कार्बन। ओके, ये इस साउंड करता जाता है पीछे साइड का ना? हाँ। इसको करते हैं क्लीन कर ले, फिर इसको निकाल के कार्बन ठीक हो जाएगा। और ग्रीसिंग करके ओके। ग्रीसिंग करेंगे और मोटर फिक्स। ये क्या है? स्प्रिंग्स का। हाँ, ये रहा स्प्रिंग्स का। अभी जाने वाले हैं ये लगाएंगे चिमटी। चिमटी किसके लिए? ये रोकने के लिए, नहीं तो बाहर आ जाएगा। ओके।
फिक्स हो गया ना, ओरिंग लगेगा और पैक होगा। तो उस पर लग जाएगा ना डायरेक्ट कवर पे। ये लगेगा ग्रीस थोड़ा, ये चिपकाने के लिए। चिपकाने के लिए ग्रीस। जिसे वो अपनी जगह पे फिक्स रहे, इधर उधर ना भागे। हाँ चलो चिपक गया। वो तो राजू भाई चालू कर रहे हैं। सीखा भाई, ये तो भाई इसके बाप ने बहुत मेहनत की। 4-5 लोग गाँव में तो है, 4 इधर है। बोलो यार 500 निकाल दो। वो वाला क्यों, वो वाला दे दो। वो आएगा 4-5 महंगा बता रहा मैं उसी में आ जाएगा। तो कितना दोगे? 500 ना तो कितना दोगे? मैं जा अरे कितना दोगे तुम? कैसे बोलो तो इतना में ये लो 450 ये नहीं चाहिए वो नहीं वो दिए, वो भी 450 400 ले लो। नहीं आएगा। किसी का 7.5 थोड़ी ना भाई। ग्रीस को फिक्स होके ओके हो गया। 400 ले लो। नहीं 400 में नहीं आएगा, 450 ले लो। इन पे ग्रीस लग जाएगा। ले लो फुल नहीं चलेगा। फुल क्या होगा? ये ऐसा डायरेक्टली फिक्स। 400 में नहीं होगा, 450 एकदम आगे चला जाएगा। करते हैं स्टार्ट। चेक सेल्फ मार। ओके, अब कोई नॉइस नहीं। वैसे कार्बन के प्रॉब्लम। थैंक यू ब्रो। तेरा फेस कहला रहा है इसमें, शक्ल काली क्यों आ रही है? ओके थैंक यू।